સુરત પોલીસ કમિશનર કમિશનરને રાજસ્થાનથી સામે આવેદન પત્ર આપી બહેન નામ મોતને લઈ સાસરિયાઓ સામે આક્ષેપો કર્યા હતા સુરત પોલીસ કમિશનર કચેરી આવેદન પત્ર આપવા પહોંચેલા રાજસ્થાન જેસલમેરના રોશન કુમાર タવરીએ જણાવ્યું હતું કે તેની બહેનનું લગ્ન સુરતના અલતાન ખાતે આવેલા કાશ અર્થમાં રહેતા આશિષ ચંપાલાલ સારડા સાથે થયા હતા અને આશિષ સારડા તથા તેની માતા જયશ્રી ચંપાલાલ સારડા પિતા ચંપાલાલ सगतमल साडा अंकिता विनोद पुत्रा विनोद पुत्रा द्वारा त्रास અપાતા તેની બહેનનું સદિક ત મૃત્યુ થયું હોય જે તે આ મામલે તટસ્થ તપાસની માંગણી કરાઈ હતી નો ભરીતે જે મે મુકેશ રાઠી પ્રિયંકાજી કા જીજા મેં એહી સુરત મે રહતા હું શું ઘટના બની કે રજૂઆત દેકર આયો ઘટના પહેલા કેસે ક્યાં બની દેખો त्रास થી ઉનકો में ही भी इनकी शादी को खाली ग्यारह महीने ही हुए हैं सिर्फ और सिर्फ महीने हुए हैं इनको किस तरह किया, इनको क्या कदम उठाना पड़ा जिसके आगे ये सब चीज हुई है हम सब हम सब सब आज ये सब इतना समाज सब को इकट्ठा करने का कारण यही था कि हमको यही चाहिए कि भाई इसको बच्ची को न्याय मिले और उसके लिए पुलिस कठोर कदम उठाए हमने अंदर स्टेटमेंट भी दिया कि भाई आप उच्च स्तरीय जाँच करवाइये आज दस दिन हो गया एक आरोपी फरार भी है एक को जमानत भी मिल गई है तो उसके ऊपर भी कुछ एक्शन लिया जाए जो आरोपी फरार है उसको पकड़ा जाए और भी जो बनी है घटना में ऐसा है देखो हमको जहाँ पता चला है कि भाई जिस दिन मेरे पास फोन आया बोले अपने पियंगा जी घर से चले गए हैं बिना बताए तो आप आपके घर आए तो आप हमें इन्फॉर्म करना और हमको पता है हमारी बच्ची एकदम मतलब आज वो कॉलेज की पढ़ाई करके सीधे यहीं आए हैं वो तो कहीं आने जाने उनका वे सब चीज में एकदम नॉर्मल है तो अचानक से उनका बिना बताए जाना ये सब चीज हमें भी थोड़ा डाउटफुल लगा लेकिन हम देखे चलो घर परिवार के हैं तो अपने उसकी तपास करते हैं उसके लिए हम भी गए लेकिन बाद में हमें पता चला कि जैसे एक कोई सीसीटीवी फुटेज में हमें पता चला वो जा रहे हैं उनके पीछे उनके साथ तो ये सब थोड़ा हमें डाउटफुल लगता है कि भाई ये कारण क्या बना और बच्ची को इस तरीके से त्रास दिया वो सब चीज मतलब अभी जब ये सब खुलासा हुआ तो हमें भी पता चला कि बच्ची को इस तरीके से त्रास दे रहे थे वो सब चीज घटना है उसके कारण ये कदम उठाए हैं सब चीज अभी आपकी मांग क्या है उच्च स्तरीय जांच हो जिस लेवल पे अभी कार्रवाई चल रही है उससे बेटर रिजल्ट मिले हमें और न्याय चाहिए कि भाई जो आरोपी है जो आरोपी फरार है उनको पकड़ा जाए और जो दोषी है उनको सजा मिले देख ले, ले। मेरा नाम पद्मा टावरी है मैं प्रियंका की चाची हूँ और मैं मेरी मांग इतनी है कि जो दोषी है उसे सजा मिलनी ही चाहिए